हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी घर पर ही ब्लैंकेट को वॉश करने का तरीका। बिना मेहनत से आप अपने ब्लैंकेट को घर पर ही ड्राई क्लीन कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, जिस तरीके से मैं अपने ब्लैंकेट को वॉश करती हूँ वो तरीका आपके साथ शेयर करूँगी। आई होप आपको अच्छा लगे। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। ये बिल्कुल फ्री है। तो फ्रेंड्स, ब्लैंकेट को वॉश करने के लिए यूज़ कर रही हूँ मैं अपने वॉशिंग मशीन का ही टब और इजी का यूज़ करूँगी। ये 50 रुपीज़ की बॉटल है जिसमें मेरे 2 डबल बेड के ब्लैंकेट पहले वॉश हो चुके हैं और तीसरा मैं अब करने जा रही हूँ। एक ब्लैंकेट को वॉश करने के लिए 16-17 रुपये लगते हैं और इससे सस्ते में आई थिंक कोई और प्रोडक्ट आपके ब्लैंकेट को अच्छे से साफ़ नहीं कर सकता। और इजी में धोने का एक बेनिफिट ये भी है कि जब आप ब्लैंकेट को वॉश करेंगे इसके अंदर एक बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही होती है और आपके ब्लैंकेट को बहुत अच्छी शाइन मिलती है। तो फ्रेंड्स, आप वीडियो को लास्ट तक देखिएगा कि ये किस तरीके से ब्लैंकेट के अंदर से सारी मैल निकाल देगा और ब्लैंकेट के अंदर एक अच्छी चमक और शाइन देगा। तो फ्रेंड्स, पानी में इजी को अच्छे से मिक्स करें। अब मैं अपने ब्लैंकेट को पानी के अंदर सोक करने के लिए डाल रही हूँ। तो फ्रेंड्स, आपने इस बात का नोट करना है कि आपका ब्लैंकेट अच्छे से डीप हो पानी के अंदर, तभी अच्छे से वॉश हो पाएगा और मशीन मूव कर पाएगी। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं मेरा ब्लैंकेट अच्छे से मूव कर रहा है और यही है कि अच्छे से मूव करेगा तो आपकी मेहनत नहीं लगेगी और अच्छे से ये वॉश हो पाएगा। अगर पानी कम होगा आपके वॉशिंग मशीन के टब में तो ब्लैंकेट मूव नहीं कर पाएगा। तो आपने पानी अच्छे से लेना है ताकि आपके ब्लैंकेट को मूव करते बने। तो फ्रेंड्स, मेरी मशीन भी ज़्यादा बड़ी नहीं है, 6.2 kg की ही है और ये काफ़ी छोटा साइज़ है। तो फ्रेंड्स, वॉशिंग मशीन में जो टाइमर है मेरा 35 मिनट लास्ट टाइमर है, जिसमें से 15 से 35 मिनट तक का टाइम मेरा सोकिंग टाइम पर है और मैंने मोड रखा है वॉशिंग मशीन में हैवी, क्योंकि ब्लैंकेट काफ़ी हैवी हो जाता है तो मोड हैवी ही रखना है। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं काफ़ी गंदा पानी निकल चुका है और मैं साथ ही साथ चेक भी कर रही हूँ कि ब्लैंकेट अच्छे से वॉश हो गया है या इससे पानी काफ़ी गंदा हो गया है। और इजी ने बहुत अच्छे से ब्लैंकेट को वॉश किया है। तो फ्रेंड्स, कई बार क्या होता है कि ब्लैंकेट काफ़ी हैवी हो जाता है पानी के बाद और मशीन लोड नहीं लेती है, तो आप उसे एक बेसिक टब की तरह ही यूज़ करें और एक डंडे की हेल्प से आप उसको इस तरीके से दबाते हुए, जैसे कि आप अपने पैरों से दबा रहे हैं उस तरीके से दबाते हुए इसको वॉश कर सकते हैं और तब भी ब्लैंकेट आपका उतना ही साफ़ होगा जितना मशीन के टाइमर से। तो फ्रेंड्स, मैं अपने ब्लैंकेट को चेक कर रही हूँ कि अच्छे से वॉश हो चुका है या नहीं। तो ब्लैंकेट मेरा बहुत अच्छे से वॉश हो चुका है, सारी डस्ट इसकी पानी में निकल गई है। और अब मैं मशीन का मोड ड्रेन पे कर दूँगी ताकि सारा पानी गंदा मशीन से बाहर निकल जाए। मशीन के अंदर का सारा गंदा पानी बाहर निकल चुका है और अब मैं इसी टब को दोबारा पानी भर के खंगालने के लिए यूज़ करूँगी। तो मैंने इसी टब को यूज़ किया है और अब मैं इसे दोबारा टाइमर की हेल्प से 5-10 मिनट के लिए चलाऊँगी ताकि कंबल के अंदर लगा हुआ सारा चिकनाई सर्फ की वो निकल जाए अच्छे से। और ये प्रोसीजर मैं 4 से 5 बार करूँगी जब तक मेरे ब्लैंकेट के अंदर से साफ़ पानी ना निकलना शुरू हो। मैं खंगालूँगी क्योंकि ब्लैंकेट हमें पूरे साल के लिए रखना होता है, तो अच्छे से खंगला होगा तो बैक्टीरिया फ्री रहेगा। तो इसी तरीके से आप देख सकते हैं कि अब इसका पानी, ये तीसरी बार का पानी है और ये काफ़ी हद तक साफ़ हो चुका है। और अब इसको भी मैं ड्रेन कर दूंगी और इसी तरीके से मैं चौथी बार पानी लूँगी और अच्छे से खंगालूँगी। आप देख सकते हैं वीडियो में काफ़ी साफ़ पानी है। अब इसके बाद पानी लेने की ज़रूरत नहीं है और चिकनाई भी ब्लैंकेट के अंदर से बिल्कुल निकल चुकी है और डस्ट भी सारी निकल चुकी है। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से मैं चेक करूँगी ब्लैंकेट के अंदर से निकली सारी चिकनाई का कि आपके हाथ में अगर चिकनाई नहीं लग रही है तो आपका ब्लैंकेट अच्छे से वॉश हो चुका है। और अब इस पानी को भी मैं ड्रेन कर दूँगी। इसी तरीके से आप खंगालें, इससे खंगालना काफ़ी ईजी हो जाता है। तो फ्रेंड्स, मैं आपको दिखाती हूँ कि ब्लैंकेट कितना अच्छे से साफ़ हो गया है।
तो फ्रेंड्स अब मैं आपको टब के नीचे दिखाती हूँ। ब्लैंकेट के नीचे टब के अंदर बिल्कुल भी डस्ट नहीं है और ये इसी कारण है कि ब्लैंकेट बहुत अच्छे से पानी में खंगला है और बिना मेहनत के आप देख सकते हैं कि इसमें ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगी और ब्लैंकेट काफ़ी हद तक आपकी आंखों के आगे ही साफ़ हुआ है। और अब इस ब्लैंकेट को मैं टब के अंदर ही छोड़ दूँगी जब तक ये ईज़ी तरीके से उठाने लायक ना हो जाए। तो मैंने इसे छोड़ा 4-5 घंटे के लिए और आप देख सकते हैं ब्लैंकेट जैसे हम स्पिनर से कपड़े निकालते हैं वुलन के, उसी तरीके से इसका वेट हो गया है, बहुत लाइट वेट हो गया है। और अकेले ही मैं उठा के इसे ग्रिल पे डाल दूँगी और इसके अंदर बस हल्का हल्का मॉइस्चर है जो कि एक धूप से ही ब्लैंकेट काफ़ी अच्छा सूख जाएगा। तो फ्रेंड्स मेरा ब्लैंकेट सूख के तैयार है। तो आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छी शाइन है और इसके अंदर खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। तो फ्रेंड्स आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो नेक्स्ट वीडियो के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और नोटिफिकेशन बेल को प्रेस